Audio Jungle. Audio Jungle. पल पल की खबर पल भर में। ठाणे पुलिस के अंतर्गत प्रॉपर्टी सेल शाखा के वरिष्ठ निरीक्षक गोरखनाथ घारगेन और उनकी टीम ओर से महाराष्ट्र में प्रतिबंधित कोडिन युक्त कप सिरप के 147 बॉक्स में करीब 18,000 बोतल जब्त की। हिमाचल प्रदेश में निर्मित की जाती है। उत्तर प्रदेश और बिहार से होकर नशीली पदार्थ का यह जखीरा महाराष्ट्र में लाई गई है। इतनी सख्त जांच के बाद यह नशीली पदार्थ महाराष्ट्र में कैसे पहुंची, इसकी जांच पुलिस करने में जुटी है। आज अपराध शाखा के पुलिस उपायुक्त अमर सिंह जाधव ने एक पत्रकार परिषद में अधिक जानकारी दी। प्रॉपर्टी सेल के इंचार्ज सीनियर पीआई गोरख घारगे, एपीआई महाजन, उन्होंने और उनकी टीम, उन्होंने एसीपी डोंगरे, इनके मार्गदर्शन में, गाइडेंस में 31 जनवरी को भिवंडी एरिया में एक कार का तलाश लिया। उसमें 4 इसम और 4 बॉक्स मिले। उसमें ऑनरेक्स कंपनी का कप सिरप मिला जो ओपन मार्केट में बेचने के लिए उसको बैन है। वो बॉक्स और उनके साथ 4 आरोपी हमने हिरासत में लिए। उसके अनुसार गुना दाखिल किया। आगे के तपास में इकबाल शेख चेंबूर मुंबई से उसको ताबे में लिया। उसके पास से टोटल अभी तक 147 बॉक्स, जिसमें 17,640 ऑनरेक्स कंपनी के कप सिरप के बॉटल है। उसकी कीमत लगभग 31,75,000 तक है। और इसमें ये जो ऑनरेक्स कप सिरप है वो हिमाचल प्रदेश में बनता है। हिमाचल प्रदेश से उत्तर प्रदेश, बिहार और महाराष्ट्र तक कैसे आया, इसमें कौन कौन से और आरोपी शामिल है, इसका डिस्ट्रीब्यूशन, वितरण, क्लियरिंग एंड फॉरवर्डिंग कौन कौन करता है, लोकल मार्केट में कौन बेचता है, इसके बारे में अधिक जानकारी, अधिक इन्वेस्टिगेशन हम कर रहे हैं। आरोपी इसमें अरेस्ट किए एक दिलीप पाल, ज्योति प्रकाश, दिनेश सिंह, श्याम सुंदर और इकबाल शेख। 4 आरोपी जो है ये उत्तर प्रदेश, बिहार के रहने वाले हैं और एक आरोपी चेंबूर मुंबई का रहने वाला है। इसके बारे में प्रीवियस इनका हिस्ट्री और प्रीवियस क्रिमिनल रिकॉर्ड हम चेक कर रहे हैं। ठाणे अपराध शाखा में सहायक पुलिस आयुक्त राजकुमार डोंगरे के मार्गदर्शन में आरोपी 28 वर्षीय दिलीप पाल, 37 वर्षीय ज्योति प्रकाश सिंह, 45 वर्षीय दिनेश सिंह और 24 वर्षीय श्याम सुंदर मिश्रा को ठाणे अपराध शाखा ने गिरफ्तार किया है। पुलिस विभाग द्वारा आगे की जांच शुरू है। थाने से हमारे प्रतिनिधि दिलीप भौमे की रिपोर्ट। Audio Jungle. Audio Jungle. पल पल की खबर पल भर में।